लड़की अपने भाई को वीडियो कॉल पर कहती है, अरे भैया आपने ही एसएससी का फॉर्म भरा था ना, उसी का पेपर देने जा रही थी ट्रेन में। तब उसका भाई कहता है, अरे मैं तो आ ही रहा था तेरे साथ, तू अकेली ट्रेन में चली गई। तो बहन बोलती है, अरे भैया लेट हो रहा था, फालतू में पेपर छूट जाता। फिर वो कहती है, भैया बाद में बात करती हूँ, अभी थोड़ा पढ़ाई कर लेती हूँ। तब उसका भाई कहता है, ठीक है ठीक है। फिर लड़की अपने भाई का वीडियो कॉल काट देती है। थोड़ी देर बाद उसका भाई घर आकर कहता है, अरे ये टीवी की आवाज कहाँ से आ रही है। लेकिन अब जो उसकी बहन के साथ होने वाला है। बेटा अगर तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो तुझे 3 करोड़ की लॉटरी लग जाएगी। यकीन नहीं है तो एक बार करके देख और जाते जाते कमेंट में जय माता लक्ष्मी जरूर लिख देना। तब भाई अपनी बहन को उसके बॉयफ्रेंड के साथ रंगे हाथों पकड़ लेता है।